Hey everyone, welcome back to my channel, कैसे हो आप सब क्या, आपके मूँ से बदबू की समस्या बहुत जादा आपको फेस करनी पड़ रही है, क्या जब भी आप बहार जाते हो, किसी के सामने बोलते हो, तो आपको यही डर लगा रहता है, कहीं मेरे मूँ से बदबू ना आने लग जाए, तो आपका सो बदबू का ख्याल तो सबसे पहले रखना चाहिए आपको क्योंकि इससे आपका जो है ना इक वो भी हो जाते है कि जब इंसल्ट फील होती है, इंबरस्मेंट फील होता है, वो चीज को भी थोड़ा सा ध्यान में ना तो यह जादा करने वाली है, कि अगर मूँ से तो वो वटर त्यार कर लेजिए पानी में थोड़ा सा सौंफ डाल कर उसको थंडा करो और उस पानी के साथ अपने मूँ में जो है ना ऐसे मूँ में भरो पानी को पूरे मुँ में इस तरह से गुमाओ और फूर उसको throw out करो फिर दुबारा लो फिर ऐसे पूरे मुँ के अंदर गुमाओ और फिर throw out करो तो दिन में तीन बार ये चीज जरूर जरूर किया करो जिससे आपके मुँ की बदबू दूर होगी और दूसरा तरीका ये है जब आप खाना खाते हो जब भी खाना खाते हो उसके बाद आपने brush चुरूर करना है और ब्रश करने के बाद आपने इलाईची जो छोटी इलाईची होती है उसको मूं में रखना है ठीक है लॉंग होता है उसको मूं में रखना है जिससे आपकी मूं की बदभु दिरे दिरे कम होने लगेगी तीसरा तरीका जो है वो यह है कि आपको जो अपना टूथ पेस्ट जो है ना टाइम टू टाइम चेंज करते रहना चाहिए मिन्ट लीव से बना हुआ अगर आप टूथ पेस्ट यूज करते हो तो आपकी मुझ की बदभू में काफी ज़दा फर्क आएगा तो उसको यूज कीजिए और आप यह उसको यह ँड़के सकते हो मिञंकर ले सकते हो अपना जो बिद्ध पेस्ट आप यूज कर रहिए उसके अंदर मिंट लीव का पाउडर मिक्स कीजिए और फिर ब्रष कीजिए आपके mouth में से आने वाली बदबू हमेशा दूर हो जाएगी और आपके mouth जो है न बिल्कुल fresh feel करेगा यह जो 3-4 चीजे मैंने आपके साथ share की हैं अगर आप इसको follow करोगे तो आपके मुझ की बदबू हमेशा के लिए दूर हो जाएगी और लंबे टाइम तक follow करना बहुत जादा जरूरी है कई लोग एक दो बार करके कहा देते हैं कि कोई फरक नहीं पड़ा तो उससे तो बिल्कुल फरक वैसे भी नहीं पड़ेगा जब तक आप किसी चीज को long time तक follow नहीं करते तब तक वो result बिल्कुल भी नहीं देती तो I hope यह information आपको अच्छी लगी होगी अच्छी लगी है तो वीडियो को like, comment, share करिएगा जरूर जरूर और मिलूंगी आपको another fantastic informative वीडियो के साथ तब तक ही लिए take care and bye कर दो